لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسين ماءه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتدى بالصخور ميادان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يغضب لغضب فاطمة ويرضى لرضاها. ایک صلوات پڑھی ہے محمد والے. عزیزان گرامی، اللہ کے رسول نے اپنی ایک حدیث شریف میں ارشاد فرمایا کہ بے شک میری فاطمہ کی ناراضگی سے اللہ ناراض ہوتا ہے، میری فاطمہ کے غضب سے اللہ غضبناک ہو جاتا ہے، اور میری فاطمہ کی رضا سے اللہ راضی ہو جاتا ہے، میری فاطمہ کی خوشی سے اللہ خوش ہو جاتا ہے. یہ ایک جب جملہ ہے، یہ جو حدیث کا دو فقرہ ہے، ایک غضب فاطمہ سے تعلق رکھتا ہے، بی بی کے غصے سے تعلق رکھتا ہے، اور ایک بی بی کی خوشی سے تعلق رکھتا ہے. آج میں رضا بی بی کے بارے میں کچھ آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں کہ بی بی کی خوشی اللہ کی خوشی ہے، بی بی کی رضا اللہ کی رضا ہے. جب یہ حدیث پڑھی جاتی ہے تو یہ حدیث تو اگر آپ ہمارے شیعہ کتابوں میں دیکھیں گے تو ہمارے شیعہ کتابوں میں تو یہ اس مضمون کی بہت ساری حدیثیں ہیں، ایک ہی حدیث نہیں ہے. کہیں مثلا شروع میں آیا فاطمہ بزعت منی من آزاہ فقد آزانی، کبھی اس طرح کا جملہ ہے، کبھی اس کے اور دوسرے جملے بھی حدیث کے اسی طرح کے پائے جاتے ہیں، جس کا معنی یہی نکلتا ہے کہ میری فاطمہ کی رضا سے اللہ راضی ہوتا ہے اور میری فاطمہ کی ناراضگی سے اللہ ناراض ہے. جب یہ حدیث اتنے زمانے پہلے، اب یہ تو حدیث ہماری نہیں ہے، آپ کی نہیں ہے، کسی اور آدمی کی نہیں ہے، یہ حدیث تو رسول اللہ کی ہے. رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، اور یہ خالی شیعہ کتابوں میں تو درج نہیں ہے، یہ صحاح میں اہل سنت کی چھ صحیح کتابوں میں 14 بار ریپیٹ ہوئی ہے. اب تو سوچ سکتے ہیں کہ 14 بار جو حدیث ریپیٹ ہوئی ہو تو یہ تو نہیں کہہ سکتے نا آپ، یا کوئی بھی دنیا کی طاقت نہیں رکھتا کہ وہ یہ کہہ دے کہ یہ حدیث میں کوئی عیب پایا جاتا ہے، کوئی سکم پایا جاتا ہے، اس حدیث میں کوئی سکم پایا نہیں جاتا ہے. یہ حدیث ان حدیث میں سے ہے جو متفق علیہ ہے، جس پہ کسی کا
ऑब्जेक्शन नहीं है, किसी का एतराज नहीं है। लेकिन इतने जमाने के बाद सदियां गुजर गई, 800 साल 700 साल गुजर गए, और 700 साल अगर किसी हदीस के ऊपर गुजर गए हों या 800 साल गुजर गए हों, तो एक सवाल जरूर इंसानों के जहन में पैदा होता है, जो आज बहुत सारे लोग इस हदीस में कर भी रहे हैं, ये नहीं कर रहे, वो कर भी रहे हैं, वो क्या, वो एतराज ये है कि क्या किसी पर्सनालिटी में इतनी ताकत है, क्या किसी शख्सियत में, किसी जात में इतनी ताकत है कि उसकी खुशी अल्लाह की खुशी बन जाए और उसकी नाराजगी अल्लाह की नाराजगी बन जाए। कहां खुदा और कहां बंदा, चाहे जितनी बुलंदी में पहुंच जाए, लेकिन एक सवाल तो बहरहाल बाकी। अच्छा, ये एतराज जो है आज आज इतने सौ साल के बाद फेसबुक पे जाके देखिए, जब किसी शिया ने एक हदीस ये लिख दिया कि बीवी की खुशी अल्लाह की खुशी है और बीवी की नाराजगी अल्लाह की नाराजगी है, तो कुछ कह तो नहीं सकते हैं, बस खाली एक सवाल करके छोड़ देते हैं, क्या किसी प्रस्त इंसान की खुशी इतनी बुलंद हो सकती है कि उसकी खुशी अल्लाह की खुशी, उसकी नाराजगी अल्लाह की नाराजगी। ठीक है, तो अब देखिए हमारा काम तो अभी इस वक्त नहीं है, हम तो बीवी के फजाइल पढ़ना चाहते हैं और हकीकत में ये हमारा मकसद भी नहीं है, लेकिन अब जब ये सवाल आता है तो हमें अपने बच्चों के लिए तो कुछ पढ़ना है, हमारे जवानों के लिए तो कुछ पढ़ना है, तो अब इसके जवाब में खाली दो बातें कहना है और मैं आ जाऊं अपने मौजू के ऊपर। वो ये कि किसी के बारे में जब आप सवाल कर रहे हो तो ये भी तो देख ले वो है कौन। देखिए सवाल तो है ना कि ये कौन है, पहले सवाल करते वक्त एक बार तो चेक कर लेना होना चाहिए, वरना यही होगा, वरना यही कहा जाएगा आमा छोटा मुंह बड़ी बात। नहीं, छोटा मुंह बड़ी बात यानी आप सूरज को आईना दिखाने गए, हमारे सूरज के पास इतनी रोशनी है कि वो सारी दुनिया को मुनव्वर कर सकता है, तो आईना दिखाने की क्या जरूरत है ना, ये तो कोई मसला नहीं है। अब जब इसके जवाब में कहना है तो बड़ी आसानी से कहना है, तुम लोग तो ये दावेदार हो, हस्बुना किताब अल्लाह, हमारे लिए तो किताब खुदा काफी है, तो कम से कम एतराज करने से पहले एक बार अल्लाह की किताब पढ़ लेते, अल्लाह की किताब में भी तो कुछ है, अल्लाह की किताब में क्या है, बस दो आयत पढ़ लीजिए, एक आयत ये है, और ये आयत ऐसा तो नहीं कि शियों ने डाल दी हो, वरना आज अगर ये मुमकिन होता ना तो कहते थे शियों ने ये भी एक काम कर लिया कि कुरान में एक आयत बढ़ा दी जो उनके मौजू से ताल्लुक रखता है, लेकिन कुरान में तो ये जुमला कह ही नहीं सकते। ये आयत पढ़िए, अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो और साहिबान फरमान की इताअत करो। तो ऐ अल्लाह अतीउ अतीउ क्यों कह रहा है, अल्लाह बताना चाहता है मैं तो इंसानों के दरमियान नहीं आऊंगा, अगर तुम्हें मेरी इताअत करना है तो मेरे रसूल की इताअत करना, अगर रसूल की इताअत करोगे तो मेरी इताअत कहलाएगी, ठीक है, वरना इताअत नहीं कहे। तो एक बार ये सवाल करने से पहले मुसलमान को सोचना चाहिए था कि जिस कुरान में अल्लाह ये कह रहा है मेरे रसूल की इताअत मेरी इताअत है, और रसूल कह रहा है फातिमा मेरा टुकड़ा है मेरी रूह है, तो उसका तो जवाब ये बनता ही है कि फातिमा की इताअत जब रसूल की इताअत कहलाएगी तो फातिमा की खुशी अल्लाह की खुशी क्यों नहीं कहलाएगी। नहीं, अच्छा एक और आयत सुन लीजिए और मैं आ जाऊं। आज शायद ये जमाना था, आज ये जब बात कह रहे हैं तो आज झूठे लोगों का बहुत बड़ा मुनाफिक दुनिया में मुनाफिकत उरूज पे है। ठीक है, झूठ अगर आप सच
सच ढूंढना चाहे ना तो बड़ी मुश्किल से मिलेगा, झूठ बोलना चाहे, झूठ ढूंढना चाहे बड़ी आसानी से मिलता। तो ऐसे में कुरान की ये सुन लव सुनिए, कुरान अल्लाह जब का रसूल जब आया तो बहुत सारे लोग ये दावा कर रहे थे कि हम तो अल्लाह के महबूब बंदे हैं। एक सलवात पढ़िए, मोहम्मद वाले मोहम्मद, रसूल आया और कहता था आओ अल्लाह की इबादत करो, तो अलग के कहते थे कि हम तो अल्लाह के महबूब बंदे हैं, हम तो स्पेशल अल्लाह के बंदे हैं, आप ये दावत किसी और को दीजिए, अल्लाह के रास्ते में किसी और को बुलाइए, हम तो अल्लाह के स्पेशल बंदे हैं। आप कई आयतें कुरान के पर सुन सकते, काल यहूद, यहूद कहते थे उज़ैर इब्न अल्लाह, उज़ैर तो अल्लाह के बेटे हैं, ईसा क्या कहते हैं, ईसाई कहते थे ना, ईसा नहीं, ईसाई क्या कहते थे, दुनिया को खलकत करने वाले तो तीन ही है, मरियम और ईसा और खुदा। इसीलिए कुरान में बहुत सारी जगह पे है कि यहूदी कहते थे जहन्नम हमारे लिए थोड़ा ही है, ये तो किसी और के लिए, हम तो स्पेशल बंदे अल्लाह के, ठीक है। अल्लाह ने क्या किया, अच्छा आज अगर ये कोई खाली दावा करना हो कि अल्लाह की निगाहों में हम बड़े स्पेशल बंदे हैं, महबूब बंदे हैं, तो देखिए अगर कोई सामने होता, खुदा तो है नहीं कि सामने आके कहेगा अच्छा तू हमसे बड़ी मोहब्बत का दावा करते हो तो इम्तिहान देना पड़ेगा, ये तो है ही नहीं। अगर ये तो मजाजी मोहब्बत के बारे में कहते हैं कि मियां अगर दावाएं मोहम्मद है तो मोहब्बत है तो आपके जरिया से गुजरना पड़ेगा, अब वो तो अल्लाह कहने वाला नहीं है। तो बड़ी आसानी से झूठे लोगों के लिए मौका था, मौका था कि वो कहें कि मैं अल्लाह का महबूब बंदा हूं, और कहा भी लोगों ने, अल्लाह ने एक आयत उतार दी, इस तरह का जवाब के लिए एक आयत उतार दी, कहते जो मोहब्बत खुदा का दावा करे, जो भी दावा करे, ऐ अल्लाह के रसूल उससे कह दीजिए आप मोहब्बत के खुदा का दावा करते हो, फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह, तुम कहते हो ना अल्लाह से मोहब्बत करते, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करने लगेगा, एक तरफा मोहब्बत नहीं रहेगी, बस एक काम कर लो, तो क्या कर ले, कहते रसूल को फॉलो करो अल्लाह की मोहब्बत में मिल जाएगी। देखिए है ना, तो अल्लाह का महबूब बनना है तो क्या करे, रसूल अल्लाह की इत्तबा करो, ये तो कुरान की आयत है ना। अगर तुम्हें दावा है मोहब्बत खुदा है, अगर तुम ये दावेदार हो कि हम अल्लाह के महबूब बंदे हैं, तो अल्लाह कह रहा है कि मेरे रसूल की इत्तबा करो, अल्लाह क्या करेगा तुमसे मोहब्बत करने लगे। तो बहुत वाज़ह है ना एक आयत कि अल्लाह कह रहा है कि मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो या मुझ मेरी मोहब्बत चाहते हो, दोनों का एक ही रास्ता है, मेरे रसूल को फॉलो करो। बस एक जुमला कहने को है, शायद अल्लाह के रसूल ने यूं ही नहीं कह दिया था फातिमा मेरी रूह है, फातिमा मेरी रूह है, यह नहीं कहा मेरा जिस्म है, कहीं कहा एक जिगर का टुकड़ा है, लेकिन उससे बढ़कर अल्लाह के रसूल ने फरमाया फातिमा रूही बैन जुबैया, ये दोनों दाहिने और लेफ्ट और राइट के दरमियान जो रूह बसती है वो मेरी फातिमा है, ठीक है। तो इससे तो बड़ा वाज़े होता है कि जब अल्लाह के रसूल की इत्तबा अल्लाह की महबूबियत का सबब बनती है तो फातिमा की रजा भी। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, तो ये कुरान से उसका क्या, ये ना कहिए कि क्या किसी की पर्सनालिटी शख्सियत जात इतनी बुलंद हो सकती है, हो सकती नहीं है,
आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ना आए, हर बात तो आप नहीं समझते हो ना, कोई दुनिया का आदमी हर बात नहीं समझता, लेकिन अल्लाह ने ऐसी पर्सनालिटी बनाई, इसलिए बनाई अल्लाह तो आएगा नहीं, ताकि उसकी रजा और उसका गुस्से का पता चल सके कि अल्लाह हमसे नाराज है या नाराज नहीं है। यह तो जानना चाहिए ना इंसान को कि अल्लाह मुझसे राजी है या नाराज है, यह तो पता होना चाहिए। क्या किया अल्लाह ने, खुद छठे इमाम ने फरमाया, खुदा की कसम हम वही हैं जिसकी रजा अल्लाह की रजा, जिसकी खुशनूदी अल्लाह की खुशनूदी और जिसका गजब अल्लाह का गजब। यह अल्लाह ने हमें अपना जानशीन बनाया है उम्मतों के दरमियान, इंसानों के दरमियान। अब बीवी का दो नाम जानते हैं, बीवी का नौ नाम खुदा ने रखा है। यह भी हदीस का जुमला है कि बीवी का नौ नाम खुदा ने, छठे इमाम से ही हदीस वारिद हुई। उनमें से एक नाम मैं पढ़ना चाहता हूं आज, एक नाम के बारे में। वो नाम क्या है बीबी का? राजिया। हमारी बच्चियों का, बहुत सारी बच्चियों का नाम राजिया होता। राजिया कहते किसको है? राजिया कहते हैं जो अल्लाह से राजी हो, जो अल्लाह से राजी हो उसको राजिया कहते। ठीक है, अब एक सवाल है कि राजिया नाम खुदा ने रखा है और उसका माना भी यह है कि अल्लाह जिससे राजी हो, इसी के बरखिलाफ भी है एक एक नाम राजिया, यानी अल्लाह मुझसे राजी है, और मर्जिया। देखिए दोनों तो एक ही रूट वर्ड से एक ही आया है, लफ्ज राजिया मर्जिया एक ही, राजिया रे अलिफ ज़ाद और ये राजिया और गोलते, मर्जिया भी खाली मीम जोड़ दीजिए, बस दोनों में फाना में बहुत फर्क है। राजिया का मतलब है खुद बीबी अल्लाह से राजी है, और मर्जिया का मतलब है अल्लाह बीबी से राजी है। ठीक है, अब ये जो जुमला है कि राजिया और मर्जिया, कुरान में आया, एक ही आयत में दोनों आया, किसके? या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना रब्बी क्या राजियतन मर्जिया, एक ही आयत में दोनों लफ्ज आए। अगर कि एक तफसीर में यह भी वारिद हुआ है कि इससे मुराद मौला इमाम हुसैन अलैहि सलाम की जात है, ये अभी एक, लेकिन बीबी का नाम ही है राजिया और मर्जिया, यानी खुद हमारी शहजादी खुदा से राजी और खुदा उससे राजी। एक छोटा सा मुकदमा चाहता हूं मैं कुरान की रूह से आप मुलाहजा करें, ताकि आप यह समझे तो सही इस राजिया का माना क्या होता है। कुरान कहता है जब भी किसी इंसान के सामने, जब भी किसी इंसान के सामने कोई वाकया पेश आता है तो इंसान का रिएक्शन तीन तरह का होता है। यह कुरान है, मैंने कहा यह मुकदमा कुरान से पेश कर रहा हूं। जब भी बीमारी आई, रोजी मिली, औलाद मिला, घर मिला, कुछ भी, गाड़ी खरीदा, कुछ भी, इंसान का रिएक्शन तीन ही तरह का है। चौथा नहीं, पहला काम क्या है? खुद कुरान से पूछिए। कुरान कह रहा है इज़ा खुलिकल इंसान हलूआ, इंसान जल्दबाज है, वह इज़ा मस्सहु शर्र जज़ूआ, और अगर कोई कड़वाहट आती है उसकी जिंदगी में तो चीखने और चिल्लाने लगता है। रिएक्शन है या नहीं इंसान का? आप देख सकते हो, ये भी एक कुरान का हकीकत और एक फैक्ट है, एक सच्चाई है, जो एक कुरान कह रहा है उसको आप देख सकते हो। ठीक है, तो एक अल्लाह कुरान में कहता है कि एक इंसान के सामने जब भी कोई कड़वाहट आती है, कोई ऐसा वाकया पेश आता है जो इंसान को नागवार गुजरता है, तो इंसान फरियाद करने लगता है, चीखने लगता है, चिल्लाने लगता है। ठीक है, ऐसा अल्लाह को बंदा पसंद है? अब अगर अल्लाह से पूछे कि अल्लाह ऐसा बंदा तुझे पसंद है, तो आप कुरान ही उठा के देख लीजिए। कहते हैं जो मेरा बंदा, चलिए एक छोटी सी चीज सुना, किसी ने पैगंबर ने, पैगंबर आले पैगंबर की हदीस सुनाता हूं मैं, कि
किसी ने पूछा हम जाने कैसे कि अल्लाह हमसे राजी है, तो पलट के पैगंबर ने फरमाया अल्लाह कह रहा है कि तुम हमारे फैसले से राजी हो तो हम भी तुमसे राजी, हमारे फैसले से तुम राजी हो तो हम भी तुमसे राजी हो, ठीक है। इसी एक दूसरा जुमला भी है, अगर तुम मेरी थोड़ी सी नियामत पर राजी हो तो मैं थोड़े से अमल पर तुम्हारे राजी। लेकिन किसी इंसान से पूछ लीजिए कि दो रोटी, दो वक्त की दो रोटी चाहिए उस पर राजी हो तो दो रकत नमाज ही पढ़ लो काफी है, तो कहेगा नहीं मुझे दो ही रकत पढ़ना है लेकिन रोटी ढेर सारी चाहिए। यह हर इंसान की, आज कभी आप देख लीजिए दुनिया के रिचेस्ट इंसान, दुनिया के रिचेस्ट जो इंसान है उसे कह रहे हो इतना पैसे तो कमा चुके हो, अब क्यों कमाना, कितनी जिंदगी जी होगी। एक बड़ा इंसान मर रहा था तो उसने बात हकीकत को तस्लीम कर लिया, ठीक है, उसने हथा काफिर लेकिन उसने इकरार कर लिया, कहा मैं दुनिया की हर चीज खरीद सकता हूं लेकिन हाय ये पैसा मुझे मौत की आगोश से बाहर नहीं निकाल सका, ठीक है, हाय तड़प के रह गया, मुझे पैसे ने मौत से निजात नहीं दी। क्या इससे मैंने समझा कि पैसे से सब कुछ खरीद नहीं सकते हो, ये एक हकीकत है। तो ये जो जुमला है कि अल्लाह कह रहा है कि मेरे बंदों में से एक और बड़ी लतीफ जो है हदीस सुनाता हूं, और वाकई आप इस मंजिल को समझिए, और हम आपकी जिम्मेदारी है कि हमने समझा तो अपने आप को इससे बुलंद करें, फरियाद न करें, शिकायत न करें अल्लाह की, किसी बंदे के पास अल्लाह का शिकवा लेके ना जाए। इवन अल्लाह बंदे की बात क्या, अपने वजूद में भी अल्लाह का शिकवा ना करें, ठीक है। हम और आप देखिए बड़े रहम दिल वाके हुए हैं, लेकिन हम जब रहम दिल है तो अल्लाह अरहमुर राहिमीन है, हम रहम दिल जरूर है लेकिन अल्लाह अरहमुर राहिमीन है, वो हमसे हजार गुना ज्यादा रहम करने वाला। तो हम क्या करते, अगर एक बच्चा पैदा हो मां मर जाए, हाय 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 हम करते नहीं, कहते अल्लाह कितना, तो क्या अल्लाह ने माशाल्लाह माशाल्लाह उसके साथ नाइंसाफी की है ना, एक सवाल, किसी को हासिल नहीं होता आसानी से, कह रहे भाई इतना छोटा सा बच्चा क्या होगा। अल्लाह ने इसी तरह के एक वाकये में जब नमरूद पैदा हुआ मां मर गई तो सारे लोग हाय हाय करते थे, वो भी जंगल में था, दूर दूर तक कोई इंसान नहीं था। अल्लाह ने क्या किया, बाकायदा जानवर को भेजा दूध पिलाने के लिए, दूध पी लिया, जब बड़ा हुआ और काफिर हुआ तो जिसने इतराज किया था अल्लाह ने कहा कि तुम्हें इस बच्चे में बड़ा रहम आ रहा था ना, किसकी मां मर गई जंगल में था कोई इसको सहारा देने वाला, कहा हां खुदा है, हां हां हां, कहा यही नमरूद है तुम्हें रहम आ रहा था, अब देखो ये। तो सच्चाई है कि अल्लाह अरहम और राहिमीन है, ठीक है, लेकिन हम जब अल्लाह के फैसले के सामने आते हैं तो हमारी जो है जल्दबाजी हमें, अब एक रवायत सुन लीजिए, बड़ी लतीफ रवायत है, छठे इमाम के पोते थे, छठे इमाम के पोते, उन्होंने यह रवायत छठे इमाम से की, उनका छठे इमाम के पोते का एक दोस्त बगदाद में बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। अल्लाह किसी एक के साथ ना करे, अल्लाह किसी एक के साथ ऐसा ना हो, ऐसा हादसा पेश ना है कि इंसान जो है अच्छे दिनों से खराब दिनों की तरफ चला जाए, बल्कि क्या होना चाहिए, खराब दिन से अच्छे दिन की तरफ चला जाए तो कोई मसला नहीं, लेकिन इसके बरस जाने से बहुत तकलीफ इंसान को होती, ठीक है। इत्तेफाकन उस आदमी के साथ हो गया, उसका सरमाया जो है कर्ज में डूब गया, अब यह नौबत आ गई कि कोई उसको बिजनेस के लिए पैसे नहीं दे रहा है, तो वो जितने ताल्लुकात वाले हैं पहले उनसे जा रहा है, बगदाद में जब जान गए कि ये बिजनेस इसका बर्बाद हो गया तो लोग मुंह चुराने लगे, भागने लगे, तो इसने कहा कि अब बगदाद में मेरा रहना जो है दुश्वार हो गया, मेरे रिश्तेदार मुझे छोड़ रहे थे, मेरे करीबी लोग मुझसे भाग रहे थे, तो मेरा एक दोस्त गवर्नर था मदीने का और हमारी बहुत गहरी दोस्ती थी, तो मैंने सोचा कि भाई गवर्नर के पास चले जाऊं तो बड़ी आसानी से मेरा मसला हल हो जाए,
तो उसने वहां से बगदाद से मदीने का सफर किया। आप सुनिएगा यह हदीस, ये हमारी और आपकी जिंदगी में काम आने वाली, ये हमें जिस दिन एहसास हुआ उसी दिन। एक बीवी का जुमला सुनाता हूं, बीवी ने हमारा फरमाया कि गनी वो नहीं है, दौलतमंद वो नहीं है जिसके पास सरमाया बहुत सारा है, गनी वो है जिसका दिल गनी हो। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो वो जो है वहां से रवाना हुआ, बगदाद से आया मदीने की तरफ। और देखिए उसने इत्तेफाक कहिए या उसकी खुशकिस्मती कहिए, ये उसकी खुशकिस्मती कहिए कि गवर्नर के पास जाने से पहले, गवर्नर से मुलाकात से पहले छठे इमाम के पोते से मुलाकात हो गई। तो इमाम की औलाद है, वो पूछ लिया क्यों आए हो यहां, बगदाद से यहां क्यों आए। तो उसने सारा माजरा बिन नुआन पूरी कहानी उसको उनको सुना दी। तो इन्होंने पलट कर उससे कहा कि देखो अब आए हो, जब दूर से एक उम्मीद का चिराग जल रहा हो तो किसी को चिराग बुझाना नहीं चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद लेकर आया हो उतनी दूर से, तो मैं ये नहीं चाहता हूं कि तुम मायूस हो जाओ, लेकिन मैं एक हदीस अपने जद की जरूर तुम्हें सुनाना चाहता हूं, मैं ये हदीस तुम्हें अपने जद की जरूर सुनाना चाहता हूं। हां कहो क्या है वो हदीस। तो उन्होंने कहा कि देखो हदीस ये है, हदीस ये है कि मेरे जद ने फरमाया कि जब दुनिया में किसी को परेशानी आए, और जितनी बड़ी परेशानी आए तो उस परेशानी में उसको किसी बंदे के पास नहीं जाना चाहिए। क्या करना चाहिए फिर? कहा उसको अल्लाह की बारगाह में जाना चाहिए, इसलिए कि जो परेशानी डालने वाला है वही अल्लाह ने मुश्किलात दी है। ये डाल रहा है इसलिए कि देखे तो सही उसका बंदा रिएक्ट क्या करता है, रिएक्शन उसका क्या होता है, ठीक। तो मैं तुम्हें मायूस नहीं कर रहा हूं, लेकिन ये कह देता हूं कि दो जुमले हैं इस हदीस के। एक तो ये, मुश्किल डाली तो मेरे पास आओ, किसी और के पास ना आओ। और दूसरा ये कि अगर मुझे छोड़कर गए, ठोकरे खाते रहोगे, मुश्किल हल नहीं होगी। ये बड़ा सख्त जुमला है कि अगर मुझे छोड़कर कहीं और गए तो क्या होगा, ठोकरे खाओगे और तुम्हारा मसला नहीं हल होगा। कहा तुम आए हो बगदाद से, मैं तो नहीं कहूंगा कि उसके पास ना जाओ, लेकिन मैंने तुम्हें बता दिया कि शायद वो मिले ही ना तुमसे, तुम्हारी प्रॉब्लम तो छोड़ दो, मिले ही ना तुमसे, और मिले और तुम्हारा मसला हल ना करे तो तुम्हारा दिल और टूट जाएगा। तो एक बार सोच लो मिलने से पहले कि तुम मिलना चाहिए या पलट जाना चाहिए। था आदमी मोमिन, उसने एक बार और हदीस सुनाओ, एक बार वो हदीस वापस सुनाओ, हदीस वापस सुनाया, उसने एक बार और सुनाओ, एक बार वो हदीस फिर से अपने जद की सुनाओ, सुनाया। उसने कहा कि बस अब मुझे किसी गवर्नर से मिलने की जरूरत नहीं है, किसी गवर्नर से मिलने की जरूरत, जब मुश्किल का हल मेरे सामने मौजूद है, जो बादशाहों का बादशाह है उसको छोड़कर फकीरों के दरवाजे पे जाऊं, वहीं से वापस है। इतना लंबा सफर करके आया तो वापस चला गया। और अजीब यह है कि वो खुद कहता है खुदा की कसम अब जब आया तो बस मस्जिद में गया, किसी से कुछ कहे बगैर एक ही जुमला कहता है अल्लाह तेरा बंदा तेरे दरवाजे पे हाजिर है। आप जानते हैं, कहता खुदा की कसम मैंने चार दिन या छह दिन कहा होगा, अल्लाह ने ऐसा मसला हल किया कि जो लोग भागते थे वो मेरे करीब आकर सामने खड़े हुए। तो अल्लाह चाहता क्या है, जब इस तरह की चीज हो तो रिएक्शन क्या हो, हमारा रिएक्शन ये हो कि हम फरियाद करने के बजाय मुनाजात कर लें उस खुदा से, ठीक है। ये एक मसला था जो बहुत अहम है मेरी जिंदगी और आपकी जिंदगी में, हमारी आदत है, आपकी आदत है, पूरी सोसाइटी की आदत है। जब मसला आता है ना तो पहले क्या करते हैं, ताल्लुकात ढूंढते हैं, ताल्लुकात,
इनसे रवाबित है, उनसे रवाबित है, उनसे रवाबित है, और इसी रवाबित में ठोकर खाते रहते हैं, पता भी नहीं चलता। लेकिन अगर वही रिश्ता अल्लाह से बराबर कर ले, है ना। कभी आपने देखा है हमारे इमामों को मुश्किल आई हो, हमारी बीवी को मुश्किल आई है नहीं है जिंदगी में, इतनी मुश्किल आई, इतनी मुश्किल आई, मैं एक जुमला खाली कर देता हूं, इतनी मुश्किल आई कि पैगंबर आए तो देखा बीवी का वजूद पीला पड़ चुका था। क्या है? बीवी को देखा पैगंबर जारो कतार रोने लगे। पूछा बेटा हल क्या है तेरी, तेरा वजूद जर्द पड़ चुका है। क्या बाबा मैंने 3 दिन से एक लुकमा खाना नहीं खाया। पैगंबर रो रहे हैं लेकिन बीवी ने नहीं कहा कि बाबा मैं आपसे शिकवा करता हूं, नहीं कहा बाबा क्यों रो रहे हैं आप। कहा बेटा तेरी मुश्किल का नहीं बाबा, मैं तो अल्लाह की नियामत पे शुक्रगुजार हूं उसकी, राजिया यूं ही नहीं कोई बनता है। आप जानिए कि राजिया जो है ऐसे ही नहीं कोई बन जाता है। और फिर जब पैगंबर को कलप हुआ तो पैगंबर की बेटी ने जुमला कहा कि बाबा आप किस लिए परेशान नजर आ रहे हैं, मैं तो अल्लाह की हम्द और सना कर रही हूं कि अल्लाह ने मुझे वो नियामतें दी जो दिखाई नहीं देती, वो नियामतें दी थी जो दिखाई देती है। ठीक है, ये फरमाया। उसके बाद एक जुमला फरमाया, कहा बाबा आप मेरी शान देखना चाहते हो, आओ मैं तुम्हें शान दिखाए। कहते पैगंबर आए, बैठ गए, बीवी ने हाथ उठाकर कहा ए अल्लाह तेरा रसूल मेरे घर आया है, दावत करना तो बनता है ना, ए अल्लाह मैं तेरी कनीज हूं, मुझे तेरे रसूल की परेशानी दिखाई देखी नहीं जाती। इधर नमाज नहीं मुकम्मल हुई थी, पैगंबर बैठे हुए हैं, कहा बेटा किधर गई, कहा बाबा मैं आ रही हूं। अब जब लाई तो साथ में एक बड़ा बॉयल था, ऊपर ढक्कन भी था, भाप निकल रही थी, तो कहा बेटा क्या क्या लाई हो, कहा बाबा आपके लिए किंडल से खाना लाई हूं मैं। तो कहा बेटा अभी तो तू कह रही थी, कहा बाबा मैं कह रही थी मैंने तो अब रसूल को अपने मेहमान घर देखा तो खुदा से कहा मेरी परेशानी तो वही हल करने वाला है ना, ये है राजिया। ठीक है, अब दो जुमला तो एक एक मरहला इंसान की जिंदगी क्या है, फरियाद करना इदा मस्सहु शर्रु जज़ूआ। ठीक है, और दूसरा दूसरा कुरान ही उठा के पढ़िए। अल्लाह कह रहा है दो ही जगह उसने दुरूद पढ़ा है, एक आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ा है खुदा ने, कभी इन्नल्लाहु मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लमु तस्लीमा। एक तो आयत यही है ना, तो दुरूद अल्लाह ने पढ़ा किसके ऊपर, आले मोहम्मद, लेकिन दूसरी आम इंसानों के लिए पढ़ा। लेकिन उसने एक शर्त लगा दी, जानते हैं क्या, इदा असाबतहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब भी किसी इंसान पर मुसीबत होती है तो कुछ इंसान ऐसे हैं क्यों क्या कहते हैं, हम तो अल्लाह के बंदे हैं, उसी की तरफ जाने वाले हैं, है ना, यानी हमें इस मुसीबत का कोई शिकवा नहीं है। जब खुदा ने हमें इस दुनिया में भेजा है तो मुसीबत आएगी, आएगी तो भी अल्लाह की तरफ से, जाएगी तो भी अल्लाह की तरफ से, हमें कुछ नहीं कहना है। हम क्या करेंगे, अल्लाह के फैसले पर सब्र करेंगे। जानते हैं क्या कहा अल्लाह ने, अजब जुमला है, वाकई ये मर्तबा बहुत बड़ा और अजीम है। फरमाया उलाइका अलैहिम सलवातुन मिन रब्बिहिम, इनके ऊपर उनके रब की तरफ से दुरूद हो। कितना अजीब है ना। उसके बाद दूसरा जुमला वर रहमा, और अल्लाह की रहमत भी हमारे इन बंदों पर हो। जब किसी भी कड़वी चीज के सामने कहते हैं अल्लाह का बंदा हो, जो चाहे राजी हो, जो चाहे उस पर सब्र करो, फिर क्या, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही लोग कामयाब इंसान है। तो कामयाबी का सर्टिफिकेट निकल दिया, जब सब्र करने वाला हो तो कामयाबी, वरना कामयाबी फरियादी को कामयाबी नहीं,
सब्र करने वालों को कामयाब। एक जुमला यहां सुनाना चाहता हूं, तारीख हमारे पास हदीसों में है, सब्र करोगे तो अल्लाह कहता है कि तुम्हें एक मर्तबा दूंगा। पूछा क्या मर्तबा? फरमाया अगर सब्र करोगे तो मुजतबा बनाऊंगा। जानते हैं मुजतबा? हमारे नबी का एक लकब क्या है? मुजतबा। ठीक है। और तीसरे मरहले पे आता है जो हमारे मौजू से ताल्लुक रखता था, वो राजिया। यही नहीं कि सब्र करूंगा, बल्कि ये कहूंगा आगे बढ़कर, खुदाया तूने इस लायक समझा तो इस मुसीबत में डाला। अब देखिए, ये तो मैं हमेशा किसी से कहता हूं कि भी आज तक आपने किसी को ये दुआ करते हुए देखा है कि कहो ए अल्लाह तेरी मुश्किल में इजाफा कर दे? आप किसी को कह के देख लीजिए एक बार। ठीक है, आप कहिए कि अल्लाह अपने इस बंदे पे सारे जो है बलाएं उड़ेल दे, तो क्या करेगा वो? आपको थप्पड़ मारेगा, कहे तुम खुद बलाएं ले लो, मुझे बलाओं से दूर ही रखो। नहीं, लेकिन अल्लाह के औलिया वो है जो अल्लाह के फैसले से राजी होते हैं। वो कहते हैं अल्लाह तू हमें समझ रहा है कि हम इस लायक है, तो हमें मुसीबतें अदा कर रहा है। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। है ना सख्त मरहला? एक आदमी अपने एक शख्सियत इतनी बुलंद अपने आप को बना ले, कहे अल्लाह हम इस काबिल तो हैं कि तूने हमें आजमाइश में डाला। आज आप देखिए, यहीं से आकर मरियम और जनाब जहरा में फर्क आदा है। सुना मरियम उठा के बड़ी है, ठीक है, जनाब मरियम ने बड़ी तकलीफें उठाई। ये ताना खुद इतना बड़ी मुसीबत थी, पूरी बनी इसराइल मिलके ताना दे रही थी। एक तरफ उलमा जाहिल पढ़े लिखे गवार सब एक तरफ, शायद चंद बंदे जो उंगलियों पर गिने जाते थे जनाब मरियम के साथ थे। वो क्या कह रहे थे? या मरियम मा काना अबू का इमरा सोइन। ए मरियम, तुम्हारा बाप तो बुरा इंसान नहीं था, वो मा कान तुम के बगिया, ना ही तुम्हारी मां खुदा खास्ता कोई गुनहगार औरत थी, तो ये बच्चा कहां से आया? ये ताना तो कितना गजब का है, और भी एक जवान और एक कुंवारी लड़की के ऊपर ताना इस तरह है ना। जानते हैं इसके, जब अल्लाह ने जनाब ईसा को इस दुनिया में पैदा किया, और पैदा करने के बाद कहा मरियम इस बच्चे को लेकर बैतुल मक़द्दस जाओ, तो कुरान जनाब मरियम की हैरानी उनकी परेशानी को बताते हुए कहता है या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा, ऐ काश मैं इससे पहले मर गई होती, वो कुन तो नसियन मनसिया, और ए अल्लाह मुझे ये याद ना रहता कि मैं मां भी बनी हूं। ठीक है, याद भी ना रहता कि मैं मां बनी हूं। आप देखो, एक मरहला आया ना, ये नहीं कहा अल्लाह तेरे फैसले पे एतराज है, लेकिन ये तो कहा कि ए अल्लाह काश मैं मर गई होती। ठीक है, आप बीबी को देख लो, कभी आप सोचिए बीवी ने ये जो 18 साल गुजारे ना, एक वक्त ऐसा था जब 2 साल या 3 साल की थी, पांच हदीसों में 5 साल की थी, ऊंट की ओझड़ी की गलाजत पैगंबर के सर पे डाल देते थे। ठीक है, बीवी पैगंबर का हाथ पकड़कर घर में लाती थी, पैगंबर को नहलाती थी, और आंसू जारी हो जाते थे। ठीक है, अजीब जुमला पैगंबर ने फरमाया, मेरी बेटी बेटी नहीं है, फिदाहा अबूहा, बेटा तेरा बाप तुझ पर फिदा हो जाए। उसके बाद उम्मे अंती उम्मे अबिया, तुम तो अपनी बाप की मां हो, ये पैगंबर ने उसको फरमाया। ठीक है, और जब पैदा हुई तो तारीख आप देखिए, मां इस परेशानी में थी, मदद के लिए कुरैश की औरतों को बुलाया तो उन्होंने इनकार किया। अब अल्लाह की शान भी देखो, कोई एक औरत नहीं आई है ना मदद के लिए, और बीबी मां के शिकम से कहती थी अम्मा घबराइए नहीं, हमारे साथ अल्लाह है।
हमारे साथ अल्लाह है, आपको फिक्रमंद नहीं होना चाहिए। जिसके साथ खुदा होता है, कोई ना हो खुदा है तो बस काफी है। ये दो ही जगह मुझे नजर आया, या फातिमा ने कहा है या हुसैन ने कहा है। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मुश्किल से मुश्किल मसला आया तो फरमाया हमारे साथ अल्लाह है। ठीक है, ये नहीं कहा कि हम तो ऐ काश हमें दुनिया में इस तरह की चीज ना मिलती, नहीं, हर किस। फिर आप देखिए, जब मैंने एक जगह देखा कि पांच जंगों में से पलट कर जब इमाम आते थे तो जंग उहद में ही 70 जख्म अली को बदन पे लगे। ठीक, घर आए, तारीख ने लिखा है बीबी ने एक एक जख्म को साफ किया, मरहम लगाया और कहती जाती थी ऐ अल्लाह हम तेरी हिज्ब में शामिल है। ठीक है, आप कभी सोचिए जिसके चार चार छोटे बच्चे हों और शौहर जंग से आया हो, 70 जख्म बदन पर खाया, एक एक जख्म को साफ करना। इंसान है तो दिल पिघलता है, आंखों से आंसू भी जारी है, लेकिन जुमला भी करें ऐ अल्लाह हम तेरी नियामतों पे तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि हमें इस आजमाइश में डाला। आप देखो यह है रजायत कि एक इंसान इतना बुलंद अपने आप को कर ले कि अल्लाह के हर फैसले पर हम राजी हैं, जिस हालत में रखा। आप कभी इस पहलू पे नहीं गौर करते हैं, इस पहलू पे गौर कीजिए तो आपको बीबी के वो लाखों सलाम हमारा उस शहजादी कौनैन पर जिसने इस दुनिया में सिर्फ इसलिए कदम रखा ताकि अपने गुनहगार शियों को बख्शवा दे और दीन इस्लाम को हमेशा के लिए बचा दे। ये कोई मामूली बात नहीं है। आप पैगंबर से पूछिए कि आपकी बेटी कहां की है, तो फरमाया मेरी बेटी तो इस दुनिया की है ही नहीं, इन्हा हौरा व इंसिया, ये तो इंसानी शक्ल में हूर थी जो दुनिया में आ गई। ठीक है, ये जब दुनिया में आ गई तो अब एक सवाल तो होता है कि ये हूर उस दुनिया से यहां आई किस लिए आई, है ना, एक सवाल किस लिए आई। तो आप इसका जो है जवाब बड़ा वाज़ेह है। आप कभी भी सोचिएगा, मैंने जो है अल्लामा अमीनी की एक इस हदीस के सिलसिले में एक वजाहत देखी और बात समेट लिया, या छोड़िए अभी यहां ये इसी जगह पर छोड़कर मैं एक दूसरी बात कह दूं, लेकिन अब मौका है तो कह ही देता हूं। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अजीज आले गिरामी, अल्लामा अमीनी जो है उनकी शख्सियत सब तकरीबन आपके कानों में आई हुई है, आपने अल्लामा अमीनी का नाम सुना है, साहिब गदीर। ठीक है, आप एक जुमला खाली सुन लीजिए फिर वो हदीस का उनके माना मता लो। किसी सुन्नी ने कहा, बगदाद से एक सुन्नियों का गिरोह मिलने के लिए उनसे गया, कहा नजफ, और कहा आगा ये किताब जो है आपने लिखा तो आपको क्या मिला, ये किताब जो गदीर लिखी आपने तो आपको क्या मिला। तो एक बार चौंक के उन्होंने देखा उनको, कहा तुम क्या कहना चाहते हो, कहा अगर आप सुन्नी होते और ऐसी किताब लिखते हैं ना तो आपका घर हम सोने से बना देते थे, दुनिया की हर फैसिलिटी आपके कदमों में डाल देते, लेकिन आपने ये लिखा शियों के लिए तो आपको क्या मिला। तो अजब जुमला फरमाया, कहा तुम्हें यही तो पता नहीं है, तुम यही तो जानते नहीं हो, यही तो समझते नहीं हो कि यह किताब मैंने इसलिए नहीं लिखा कि दुनिया की कोई चीज मिल जाए मुझे, मैंने इसलिए लिखा ताकि मुझे मेरा मौला मिल जाए। ठीक है, तो तुम ये गलतफहमी का शिकार हो कि मुझे एक किताब लेके कुछ लेना था तुमसे, नहीं मुझसे लेना नहीं था, मैं तो अपने आका की एक तवज्जो चाहता हूं। ठीक है, अब वो जुमला सुन लीजिए, कहते हैं जब मैं बीमार हुआ
अल्लामा हम ही नहीं कहते, जब बीमार हुआ तो हमारे बड़े आलिम उनकी आयादत करने के लिए गए, उनकी आयादत करने के लिए गए। तो उनकी जौजा ने कहा कि देखिए हमारे आगा की शौहर की हालत बहुत खराब है, वो बार बार बेहोश हो जाते हैं, तो आप बहुत देर उनके पास ना बैठिए, थोड़ी देर आयादत कीजिए, वो चले जाए। ठीक है मैं चला जाता हूं। गए, कहते मैं तो आंखें बंद की होती, मुझे ऐसा लगा बेहोश है। मैंने सलाम किया तो उन्होंने जवाब दिया, जब जवाब दिया तो मैंने सोचा ये बेहोश नहीं है। तो मैंने उनसे कहा आगा एक हदीस का माना समझना चाहेगा, एक हदीस का माना समझना, आप 50 साल 40 साल से हदीसें लिख रहे वजाहत कर रहे, तो मैं आपने हदीस देखी है तो पहले तो हदीस के बारे में जानना चाहता हूं, ये हदीस कितनी मोतबर है, कहा कौन सी, ये जुमला फरमाया लौलाक लमा खलकतुल अफलाक, ऐ मेरे हबीब कायनात को आपके सदके में पैदा किया, कायनात को आपके सदके में पैदा किया, अगर आपको दुनिया में ना भेजना होता कायनात ही नहीं बनाता था, मुझे कोई कायनात की जरूरत नहीं। फिर दूसरा जुमला फरमाया हदीस कुदसी का लौला अली लमा खलकतु का, अगर अली ना होते तो आपको पैदा ना करता, मुझे अली को पैदा करना था इसलिए आपको पैदा किया। फिर तीसरा जुमला लौला फातिमा लमा खलकतु को, अगर फातिमा ना होती तो तुम दोनों को पैदा ही नहीं करता था। कहा आगा मुझे तो ये समझ में नहीं आती हदीस, एक बेटी तो बाप से अफजल नहीं हो सकती, आखिरी नबी है और वो भी इमाम भी इमाम है, इमाम उलौसिया है, तो उससे तो अफजल नहीं हो सकती। लेकिन अल्लाह तो खुद कह रहा है, ये तो अल्लाह का रसूल नहीं कह रहा है, किसी इमाम ने तो कहा नहीं है, ये तो खुद अल्लाह कह रहा है लौला फातिमा लमा खलकतुकुमा, अगर फातिमा ना होती तो आप दोनों को पैदा ना करता, इसका माना क्या है? मेरी तो समझ में नहीं आता है कि ये क्या। एक जुमला बड़ा गजब का फरमाया, कहते ये जैसे ही मैंने ये उन्होंने कहा सवाल किया, उन्होंने आवाज दिया मुझे तकिया देकर बिठाओ, मैं बैठ नहीं सकता हूं, मुझे सपोर्ट देकर बिठाओ। तो कहा आपकी तबीयत इतनी खराब है, लेटे लेटे कह दीजिए। फरमाया नहीं, तुमने जिस फातिमा का नाम लिया है मैं मरता भी रहूं तो उठ के खड़ा हो जाऊंगा, यह उसकी अजमत है, तुम नहीं जानते फातिमा क्या है। तो मैं शायद और आप वाकई नहीं जानते, पूछा माना बता दीजिए, कहा हां अब माना भी बताता हूं तुम्हें। आखिरी सांस ले रहा है आदमी, देखो इसको कहते हैं मोहब्बत, जब बीवी की मोहब्बत जोश मारती है विलायत इसको कहते हैं। बैठ गए उठ के तकिया दो सहारा, बीवी पीछे से कह रही है इसे ना पूछो, इनको आराम करने दो। कहा तुम चुप रहो, इससे बेहतर क्या हो सकता है कि बीबी का एक फजाइल बताते हुए मर जाऊं, तुम्हें क्या पता, अब मुझे बताने दो। बताया क्या, सुनिए। फरमाया तुम आपने पढ़ा है ना कुरान में, आपने पढ़ा है ना कुरान में, अल्लाह ने आदम को पैदा किया तो क्या कहा, मैं आदम को अपना खलीफा हुए जमीन पर बना रहा हूं। फरिश्तों का एतराज क्या था, ऐसे को बनाएगा, ऐसे को जो इनकी औलाद दुनिया में जाकर फसादी फसाद करेगी। अल्लाह ने जवाब में क्या कहा, इन्नी आलमु मा ला तालमु, मैं वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते। तो अब तो एक सवाल था कि फरिश्ते ने कह दिया, हाथ जोड़ लिए, खैर सही बात है अल्लाह, ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना, ये हमारे पास तो वही है जो तूने दिया है, हम तो नहीं जानते हैं। अब कहते सुनो, दुनिया में अल्लाह ने दुनिया को पैदा किया किस लिए, कुरान ही का हुमा खलकतुल जन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, इंसान और जिन्नात को पैदा किया किसके लिए, ताकि वो मेरी मारिफत और इबादत की इंतहा को पहुंच सके। कहा तुम्हें पता है दुनिया की इबादत सिमट जाए तो पैगंबर की दो रकत के बराबर नहीं होता है ना। आज हम ये हदीस पढ़ते हैं अपनी मजलिसों में, अल्लाह के रसूल ने खैबर के दिन फरमाया ए अली एक तलवार तुम्हारी सकलैन की इबादत से बेहतर है ना। तो कहा तुमने रसूल की इबादतों को सुना है ना, कहा बिल्कुल सुना है। कहा इसका मतलब है, उसी का माना यह होता है, रसूल की इबादत ना होती तो कायनात ना होती, रसूल की इबादत ना होती
تو کائنات نہ ہوتی، اور پھر رسول کے بعد علی کی عبادت نہ ہوتی تو کائنات نہ ہوتی۔ اور تیسرا جملہ کہا، سن لو، اگر فاطمہ نہ ہوتی تو نہ پیغمبر کی نبوت ہوتی نہ علی کی امامت ہوتی۔ اس کا معنی یہ ہے کہ لولا فاطمہ لما خلقتکما، اگر فاطمہ نہ ہوتی تو آپ کی عبادتوں پہ پانی پھیر دینا تھا۔ یہ تو فاطمہ کھڑی ہو گئی جس نے امامت کو بھی بچایا اور نبوت کو بھی بچایا۔ اب اگر فاطمہ نہ ہوتی تو میں تو دنیا پیدا ہی نہیں کرتا تھا، ہے نا یہ بات؟ اب یہیں سے آپ سوچئے، بس بات میں نے ختم کر لی، باقی باتیں کبھی اور ہوگی۔ کبھی سوچئے کہ جس فاطمہ کی اتنی شان ہے اس نے کیا کیا؟ کبھی آپ جانتے ہیں جس فاطمہ کی اتنی عزت تھی، میں نے روایت میں جملہ دیکھا، 95 دن میکسیمم ہمارے پاس ہے روایتوں میں کہ بابا کی وفات کے بعد کتنے دن، 95 دیز بی بی زندہ رہی۔ جانتے ہیں اتنی عزت تھی، جبریل، جناب جبریل کسی بھی نبی پر وہی لے کر آئے، جب وہی لے کر آنا ہوا، بہت سارے نبیوں کو تو وہی آئے ہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی بھیج دیا، پیغام بھیج دیا، اعلان کر دیا، وہی کا طریقہ اب نہیں پڑھنا چاہتا ہوں، وہی کا طریقہ ہے۔ لیکن ہمارے نبی کے پاس 20,000 بار آئے، ہے نا، لیکن جب پیغمبر انتقال کر گئے تو وہی کا سلسلہ تو ٹوٹ گیا نا، اب تو قرآن پورا ہو گیا، اب تو نہیں۔ لیکن ایک دن مولا آئے گھر میں، دیکھا بی بی بات کر رہی کسی سے، پوچھا اے بی بی کون ہے جس سے بات کر رہی؟ کہا علی یہ جبریل ہے جو سلام کہہ رہے ہیں آپ کو۔ میں خالی عظمت سنانا چاہتا ہوں، یہ جبریل ہے جو آپ کو سلام کہہ رہے ہیں۔ تو کہا آپ کے پاس؟ کہا اے علی، اللہ نے میری دلداری کے لیے، میری دلداری کے لیے، میرے غم کو بانٹنے کے لیے جبریل کو روز میرے پاس بھیجتے ہیں، جو گھنٹوں میرے پاس آ کر بات کرتے۔ کیا بات کرتے؟ بات کرتے تمہارے بابا ایسی حالت میں ہیں، جنت میں ہیں، کیا کر رہے ہیں، اور دوسرے دنیا میں قیامت تک جو ہوگا وہ بتاتے ہیں۔ آپ سوچیں بی بی کی عظمت اتنی، جو جبریل پیغام کے علاوہ دنیا میں نازل نہ ہوتا ہو، وہ فاطمہ کی دلداری کے لیے 95 دن روز آیا ہے، ٹھیک ہے، یہ اس کی عظمت۔ لیکن وہی بی بی، میں واقعی یہ جملہ، وہی بی بی اتنی جس کی عظمت ہو، روز کتنے دن تک یہ نہیں جانتا ہوں، لیکن روز انصاری کے گھر میں جاتی ہے اور کیا کہتی ہے؟ آؤ میری مدد کرو، آؤ آؤ، تمہیں پتا ہے علی کو تنہا نہ چھوڑو، آؤ علی کے ساتھ رہو۔ کبھی آپ سوچئے کہ یہ جملہ جو ہے کہ بی بی ایک ایک سے کہہ رہی ہیں آؤ علی کی مدد کرو، رات کو گھروں پہ جا رہی ہیں، گھروں پہ جا رہی ہیں، آواز دیتی ہے اے فلاں دروازہ کھولو، پوچھا کون ہے؟ کیا میں فاطمہ ہوں؟ بی بی آپ کیوں آئی ہیں؟ بعض تاریخ میں لکھا گھر کا دروازہ بھی نہیں کھولتے تھے، پوچھتے تھے آپ کیوں آئی ہیں، کہتے کیا تم غدیر کو بھول گئے؟ میں آئی ہوں مدد کرو، آؤ علی کے ساتھ کھڑے رہو، علی تمہارا مولا ہے، تم نے بیعت کی ہے غدیر میں۔ کہتے تھے شرم سے سر جھکا لے، کہتے تھے ہم نے تو بیعت کر لی۔ کہا تم غدیر کی بیعت بھول کر اس وقت بیعت کر لی؟ آپ کبھی آپ سوچئے، یہ شہزادی جس کا مرتبہ اتنا تھا، ایک بار دروازے کے پیچھے سے کھڑے ہو کر آواز دے اس گھر کو آگ لگا دو گے؟ آپ دیکھیے تو روایت میں یہ نہیں کہیں ملتا ہے، لیکن بی بی کا لہجہ یہ بتاتا ہے کہ بی بی نے کتنی غربت محسوس کی جب بی بی نے پوچھا کہ ظالموں سے کہ کیا تم اس گھر کو آگ لگا دو گے جس میں زہرا ہو؟ تو کہا ہاں اس گھر کو ہم لگا دیں گے۔ پھر بی بی نے فرمایا تمہیں پتا میرے چھوٹے چھوٹے بچے،
मेरे दो बच्चे हैं इस घर में हसनैन। जवाब में कहा हाँ लगा देंगे, और अगर यही कह के बाज आ गए होते तो दिल को तस्कीन मिल जाती। लेकिन आप कभी सोचिए कि बीबी को यकीन नहीं आ रहा था कि 6 महीने की जिंदगी जो रसूल ने आखिरी जो है गुजारी है, हर महीने इस घर को सलाम करते थे। आप कभी सोचिए 6 महीने तक सुबह शाम आते थे, नमाज से पहले कहते थे सलाम अलैकुम या अहले बैत नबुव्वा, अहले बैत नबुव्वा तुम पर हमारा सलाम हो। आप कभी सोचिए क्या पैगंबर नहीं दिखाना चाहते थे उम्मत को कि जब मैं रसूल बन के आता हूँ तुम्हें साथ में लाता हूँ ताकि इस घर की अजमत को समझो, तो बीबी को ये ताज्जुब से नहीं पूछना चाहिए क्या इस घर को आग लगाओगे। अरबाब आजाद अब अगर यही कहा होता तो बड़ा चैन आ जाता था, लेकिन कोई मौला के दिल से पूछे, बीबी ने फरमाया अली तुम्हें बाहर नहीं जाने दूंगी, मैं तुम्हें बाहर नहीं जाने दूंगी, अरे अली तुम घर में रहो, मेरा काम है। मैं दरवाजे पास ये पूछा जाता है कि बीबी क्यों आई, अली क्यों नहीं आए, ये तो कोई सवाल नहीं है। बीबी को पता था कि अली के साथ क्या करने वाले हैं, और बीबी जानती थी अगर मैं सामने ना खड़े रहूंगी तो ये अली का क्या हाल करेंगे। आज उसी नहजुल बलागा में इमाम ने फरमाया खुदा की कसम अगर मैं बाहर चला गया होता तो ये हसनैन को भी मार देते थे और मुझे भी कत्ल कर देते थे। अजीजाने गिरामी ये अल्लाह की मसलहत थी, कोई ये सवाल ना करे। अब ये जुमला सुन लीजिए, मैं तो इस वक्त मसायब के ऊपर मरहले में जाना चाहता हूं। आप देखें जब बीबी ने यह जुमला कहा फिर एक मरसिया पढ़ा, कहा बाबा देखो तुम्हारी उम्मत कैसी है, बाबा देखो तुम्हारी उम्मत कैसी है, अभी चंद दिन नहीं हुए हैं, 3 दिन नहीं हुए हैं, ये मेरे घर पर आग और लकड़ियां लेकर आ गए, और अरबाब आजा फातिमा की गुर्बत को ये देखिए कि बीबी फरमाती है बाबा तुम्हारा कफन भी मैला नहीं हुआ है, अभी तो मेरा गम भी हल्का नहीं हुआ है। लेकिन अरबाब आजा मैंने जालिमों का ये जुमला देखा तारीख में, उसने कहा कि मुझे पता था फातिमा दरवाजे के पीछे है, मैंने अपनी ताकत से उस दरवाजे को धक्का दिया, आग तो लगा ही चुका था, एक बार जहरा की आवाज आई फिजा मुझे बता ले, अरे जालिमों ने मेरे बच्चे को कत्ल कर दिया। अरबाब आजा दरवाजा गिर गया, बीबी उसके नीचे है, और अब बसारी से कहती है उसके बाद जब जालिम अंदर आना चाहते थे तो बीबी ने हाथ बढ़ाया, किसी ने कोड़ा मारा, बीबी का बाजू जख्मी हुआ। तो तुम्हें मुझे कहना है एक बेटी मदीने की है जो इतनी गुर्बत बना है कि कोड़े मारे जा रहे हैं, बाजू जख्मी है और सुखसार भी जख्मी है, एक बेटी करबला में थी जो बाप के पास इतनी मजलूमा थी कि बीबी खुद कहती है खेमे में आग लगी तो एक बार एक खेमे से दूसरे खेमे, दूसरे खेमे से तीसरे खेमे में गई, मेरे कुर्ते में आग लग गई, बेचैन होकर खेमे से बाहर निकली। अरबाब आजा मलून कहता है मैं जल्दी से घोड़े पे बैठा, उस बच्ची की बेकसी देखी नहीं जाती थी, जो कभी इधर दौड़ती थी कभी उधर दौड़ती थी, शोले भड़कते थे, मैं जल्दी से घोड़े पे बैठा उस बच्ची के पास आया, घोड़े से उतरा, उसके पास दौड़ के जा रहा था, उसने मुझे देखा, चंद कदम उल्टे पैर चलना शुरू किया, अब मैं आगे बढ़ता हूँ, कहा शेख जहाँ है रुक जा, ऐ शेख जहाँ है तू रुक जा, कहा बीबी क्यों कह रही रुक जा, कहा इसलिए कि मेरे बुंदे छीन लिए गए हैं, मेरे रुखसार पे तमाशे मारे जा, देख मेरे कानों से खून बह रहा है, मेरे जिस्म में कोई चीज नहीं है जो तू ले सके, अगर लूटना है ना हमारे पास कोई लूटने की चीज नहीं है। ये जुमला सुना उसने हाथों को जोड़ दिया, नहीं बीबी मैं लूटने नहीं आया हूँ। कहा फिर किस लिए आया है, कहा आपके कुर्ते में आग को बुझाना चाहता हूँ। ये जुमला सुनना था बीबी ने समेट लिया आपको, अपने आप को कहा मैं सैदानी हूँ, मैं हुसैन की बेटी हूँ, मुझे हाथ न लगा, अगर रह जाता है ना तो मुझे न तो रास्ता बता दे, मैं अपने दादा से जाकर कहूंगी दादा करबला में लुट गए, ए बाबा देखो, ए दादा देखो, आओ अपनी से
رخسار کو. لعنة الله على القوم الظالمين يعلم الذين ظلموا أيام قلب ينقلبون إلهي بحق زهرة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك اے اللہ ہم سب کو بی بی کے غم میں معذور فرما. اے اللہ ہماری عزاداری کو بی بی کے غم میں قبول فرما. اے اللہ ہم سب کو بی بی کے عزاداروں میں قرار فرما. وارث زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما. زمین کو آقا کے ظہور کے لیے آمدہ فرما. ہم سب کو آقا کے حقیقی غلاموں میں شمار فرما. اے اللہ ہم حاجت مند ہیں. اے اللہ ہماری حاجتوں کو بی بی کے صدقے میں پورا فرما. اے اللہ ہم سب کے رزق حلال میں بی بی کے صدقے میں اضافہ فرما. اے اللہ جو مومنین بیمار ہیں انہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما. جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں ان کی مغفرت فرما. انہیں جوار امام جگہ عطا فرما. اے اللہ شیان علی جہاں بھی ہوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. اے میرے معمود تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ. اسلام کے پرچم کو سربلند فرما. کفر و نفاق کے پرچم کو سرنگو فرما. اے میرے معمود تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ. مومنین جہاں ظالموں کے نرغے میں ہے اے اللہ انہیں ظالموں سے نجات عطا فرما. ان کا حق انہیں جلد از جلد واپس فرما. اے اللہ تمام مومنین پر اپنی رحمت و مغفرت نازل فرما. اے اللہ ہمیں نور آل محمد سے مزین فرما. اس دنیا میں محبت اہل بیت اور آخرت میں شفاعت اہل بیت نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.